बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी आज आपकी शेफ़ अनाबिया अपने किचन में, अनाबियाज़ किचन में आप सबको वेलकम करती है एक न्यू रेसिपी के साथ। जी आज मैं जो बनाना जा रही हूँ वो है जी लेमन पेपर चिकन। इस रेसिपी इतनी मज़ेदार और उम्दा बनती है और इतनी जल्दी बनती है कि इसको बनाने के लिए हमें सिर्फ थोड़ा सा वक्त दरकार होता है, यानी कि ये आधा घंटा या पौने घंटे के अंदर ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बन जाती है। और इसको बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हमने 1 किलो चिकन लिया है, पूरा अच्छे तरीके से धो लिया है। इसमें कुछ हमें लेमन के स्लाइसेस चाहिए और हमें 1 टेबल स्पून जो है वो लहसुन और अदरक का पेस्ट चाहिए। सफ़ेद ज़ीरा हमें चाहिए 1 टेबल स्पून। 3 चम्मच हमें लेमन जूस चाहिए। ब्लैक पेपर हमें चाहिए, हम जायके के मुताबिक ये 1 टेबल स्पून पहले डालेंगे, लेकिन अगर हमें कम लगा तो हम और डाल लेंगे। ये हमें 1 प्याली दही चाहिए अभी इसमें मैरिनेशन के लिए। ये हमें पिसा हुआ, हमने दादर किया हुआ सूखा धनिया और हरी मिर्ची। अब मैं आपके सामने जो है सबसे पहले इसको मैरिनेट करना शुरू करती हूँ और मेरे साथ साथ हर स्टेप को देखते जाइए। जी अब सबसे पहले जो है हम इसके अंदर चिकन को डालेंगे। एक बाउल लेंगे साफ़ सुथरा सा, इसके अंदर हम सारा चिकन जो है वो ऐड करेंगे इसको मैरिनेशन के लिए। और इसके अंदर ये हम 1 टेबल स्पून जो है वो लहसुन और अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसके अंदर हम ये डालेंगे 3 टेबल स्पून जो है वो लेमन, जो कि इस रेसिपी की मेन इंग्रेडिएंट है। और हम इसके अंदर डालेंगे जी 1 टीस्पून, अभी हम काली मिर्च डालेंगे 1 टीस्पून। ये मेरे पास टेबल स्पून और ये मैं हाफ़ डाल रही हूँ क्योंकि साब अभी मैंने ताज़ा पिसा हुआ है इसलिए ये मोटा मोटा है। और हम इसके अंदर जी ये ऐड करेंगे ये दही की प्याली। इसको अच्छे तरीके से मैंने फेंट लिया है और इसके अंदर जी जाएगा 1 चम्मच नमक। नमक जो है हम अभी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि आगे हमने देखते जाइए, आगे भी ऐड होगा। आगे मैं कहाँ इसको नमक को ऐड करती हूँ ये आप देखते जाइए। अब हम इसको अच्छे तरीके से जो है वो हाथ की मदद से, और ये हम हाफ़ टी स्पून जो है इसमें ये ज़ीरा ऐड कर रहे हैं और हाफ़ टी स्पून इसमें ये पिसा हुआ धनिया भी ऐड कर रहे हैं। ये इसके स्पाइसेस हैं और ये अब हम इसको अच्छे तरीके से हाथ की मदद से जो है वो मिक्स करेंगे। जी ये मैंने जो अब ये इसको मैरिनेट किया है, इसको कम से कम हम जब हाफ़ घंटे के लिए, हाफ़ आवर के लिए इसको जो है हम ज़रूर इसको रेस्ट देंगे ताकि जो हमने बोटियों पर कट्स लगाए आप देख सकते हैं मसाला इसके अंदर जब अच्छे तरीके से चला जाए। इसके अंदर मसाला अच्छे तरीके से रस बस जाएगा क्योंकि इसका जो नाम है ना लेमन पेपर चिकन है, इसके अंदर पेपर भी और लेमन भी इसकी गोश्त के अंदर जब अच्छे तरीके से चला जाए उसके बाद जो हम इसको हाफ़ घंटा रेस्ट देंगे। हाफ़ घंटे के बाद जो है हम मिलते हैं और फिर मैं आपको बताती हूँ। मेरे साथ साथ आप फॉलो करते जाइए कि हम आगे इसके साथ इसको किस तरह से बनाएंगे इसकी ग्रेवी। चलिए मेरे साथ साथ देखते जाइए। आधे घंटे बाद हम इसको इसको रेस्ट दे के मिलते हैं। चिकन को मैंने मैरिनेट कर दिया है। अब मैं इसके अंदर ऑयल डाल के इसकी ग्रेवी तैयार करने लगी हूँ। ये मैंने हाफ़ कप जो है वो ऑयल लिया है। इसके अंदर मैंने 2 मीडियम साइज़ के जो है वो प्याज में डाल के इसको फ्राई करने लगी हूँ। तीन हरी मिर्चें हम इसके अंदर डालेंगे। इसको हमने सिर्फ लाइट सा सौते करना है और प्याज को नरम करना है, इसको हमने ब्राउन नहीं करना। इस स्टेप में हमने इसको प्याज को नरम करके और हरी मिर्चों को थोड़ा सा ऑयल के अंदर पका के, और एक और चीज़ इसके अंदर हमने 3 लीमू के स्लाइस भी इस ऑयल के अंदर डालने हैं, उसको भी फ्राई करना है ताकि जो लीमू का जो छिलका कड़वा होता है जब हम इसको फ्राई करेंगे उसकी कड़वाहट भी ख़त्म हो जाएगी। और जो ये हरी मिर्च है इसका टेस्ट भी ऑयल के अंदर जो है वो मिर्च का स्पाइस का आ जाएगा। इसको हमने बिल्कुल थोड़ा सा सौते करके इसको हमने बाहर निकालना है और आप साथ साथ देखते जाइए कि इसका अगला स्टेप जो है वो मैं क्या करती हूँ।
जितना टाइम इसको लगेगा उतने टाइम में हमारा जो चिकन हमने मैरिनेट करके रखा हुआ है वो भी रेडी हो जाएगा। चलिए जी, इसको फ्राई करके मैं निकाल के आपको दिखाती हूँ और फिर साथ साथ आप देखते जाइए। ये फ्राई हो गया है। हमने इसको इतना ही फ्राई करना है, ये आप देख सकते हैं, इतना फ्राई करना है इसको। हमने बस सफ़ेद सफ़ेद रखना है कि प्याज जो है वो सौते हो जाए, बैठ जाए। अब हम इसको जो है वो इस जग में जो है वो इसको थोड़ा सा ठंडा करके इस जग में हम इसको हरी मिर्चों के साथ जो है वो ग्राइंड कर लेंगे। इसकी पेस्ट बना के मैं आपको दिखाती हूँ। और अगले स्टेप में हमने क्या करना है, आप ये पूरी वीडियो देखेंगे तो फिर बहुत ही एक लजीज जो है वो डिश तैयार होगी। अब देखते जाइए। प्याज को मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब मैं इसके अंदर ये 4 छोटी इलायची सब्ज़, 2 दालचीनी के टुकड़े, 2 लौंग और ये सफ़ेद ज़ीरे का 1 चम्मच, ये चारों चीज़ों को मैं इस पर जो है वो रोस्ट करने लगी हूँ। साथ ही इसके अंदर हम ये लहसुन और अदरक का पेस्ट आधा टीस्पून डाल देंगे। जैसे ये गोल्डन होगा उसके साथ ही जो है हम ये अपना गोश्त डाल देंगे इसके अंदर। इसको हमने फ्राई करना है, तेज़ आग पे फ्राई करना है ताकि जो वो दही है वो अपना पानी जो है वो ना छोड़े, इसका अच्छा सा टेस्ट बने। इसलिए इसको हमने गोल्डन करना है, इसलिए हमने इसको ज़रा तेज़ आग पे फ्राई करना है दोनों साइड से। आप फ्लेम इसकी देख सकते हैं, तेज़ है, हाई फ्लेम पे इसको करना है। चिकन का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। चलिए जी, इसको मैं फ्राई करके इसका कलर आपको दिखाती हूँ। मेरे साथ साथ स्टेप फॉलो करते जाइए। चिकन का कलर दोनों साइड से काफ़ी हद तक चेंज हो गया है। अब इस स्टेप में हम इसके अंदर जो है वो डालेंगे ये दही, जो हमने जितना भी इसका बचा था ये दही हम इसके अंदर ऐड करेंगे। इसको अच्छे तरीके से स्पैचुला की मदद से, स्पून की मदद से इसको अच्छे तरीके से आपने निकालना है। साथ ही थोड़ा सा पानी डाल के भी इसका गंगाल डालेंगे। और साथ ही जो प्याज और हरी मिर्च को मैंने फ्राई किया था उसको भी मैंने पेस्ट बना लिया, वो भी इसके अंदर ऐड कर दिया। इसको हाई फ्लेम में हम इसको पकाएंगे।
अब इसके अंदर हम इस स्टेप में हम इसके अंदर अपने स्पाइसेस ऐड करते हैं। मुझे नींबू मैंने इसके अंदर फ्राई किए थे, वो भी हम इसके अंदर ये 3 लेमन के स्लाइसेस ऐड कर रहे हैं। ये ब्लैक पेपर जो है अब इसके अंदर 1 टेबलस्पून जो आएगी। सफ़ेद ज़ीरा जो है वो इसके अंदर मैंने इसको दादड़ किया हुआ है हाथ से, ये इसके अंदर ऐड होगा। और इसके अंदर 1/2 टीस्पून जो है नमक ऐड होगा। नमक जो है वो हस्बे ज़ायके हम इसको टेस्ट कर लेंगे, अगर हमें कम लगेगा तो हम इसमें और ऐड कर देंगे। इसको हाई फ्लेम पे हमने पकाना है ताकि इसका पानी जो है वो जल्दी खुश्क हो। इसका पानी मैं खुश्क करके आपको इसकी लुक फिर दिखाती हूँ, साथ साथ स्टेप्स को फॉलो करते जाइए। हाई फ्लेम में मैं इसको पका रही हूँ। अब इसकी हमने जो है वो बस पानी इसका खुश्क करना है और इसको अच्छे तरीके से भूनना है। ताकि पेपर और लेमन का टेस्ट इसके अंदर ऐड हो जाए। इस स्टेप में अब इसके अंदर जो है ये मैं 2 टेबलस्पून इसमें पिसा हुआ दादड़ किया हुआ धनिया ऐड कर रही हूँ। साथ इसमें मुझे थोड़ी सी ब्लैक पेपर कम लगी है, वो थोड़ा सा ऐड किया है मैंने। पानी इसका काफ़ी हद तक हमने ड्राई कर लिया है। इस स्टेप में हम अब इसके अंदर जो है वो दही ऐड करेंगे, फेंटा हुआ दही, क्योंकि हमने इसकी ग्रेवी भी बनानी है। इस रेसिपी में प्याज बहुत कम जो है वो ऐड होता है, कुछ लोग बिल्कुल भी ऐड नहीं करते, लेकिन मुझे ग्रेवी चाहिए थी इसलिए मैंने इसके अंदर प्याज ऐड किया है। ये देखिए जी। और यहाँ पर अब हम इसके अंदर जो हमने हरी मिर्च रखी हुई है काट के वो भी डाल देंगे। इस स्टेप में हम इसके अंदर अब कॉर्नफ्लोर ऐड करने लगे हैं आहिस्ता आहिस्ता। इसको अच्छे तरीके से जो है वो मैंने कर लिया है मिक्स पानी के साथ। 2 टेबलस्पून मैंने लिए भरकर। अब इसको साथ साथ मैं थोड़ा सा हिलाती जाऊंगी, थोड़ा थोड़ा डाल के। माशाल्लाह ये मेरे अल्लाह की कुदरत, ये तैयार हो गया है जी लेमन पेपर चिकन। ये रेडी हो गया। आप इसकी शक्ल देख सकते हैं, इसकी लुक देख सकते हैं कितनी मज़े की है। बिल्कुल नान के साथ जो है वो बिल्कुल ये नान और पराठे के साथ खाने वाला ये जो है वो सालन है। बहुत मज़े की ये ग्रेवी इसकी बनी है। चले जी अब मैं ये रेडी हो गया। अब मैं आपको इसको डिश आउट करके दिखाती हूँ जी। हमारा लेमन पेपर चिकन रेडी हो गया है। ये आप इसको देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा और कितना स्मूथ इसकी जो है वो ग्रेवी तैयार हुई है। ये कितना लजीज, ये देखिए बहुत सॉफ्ट, ये बहुत मज़े का ये तैयार हुआ है। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है अपनी रेसिपीज़ में और आपने मुझे बताना है आपको कैसा लगा। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपनी दुआ में याद रखिए और एक अच्छा सा कमेंट दें और ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मुझे मोटिवेशन और मिले, मैं आपके लिए अच्छी अच्छी डिशेज़ लेकर आऊँ। ये एक झटपट बनने वाला सालन है चिकन का जो कि बहुत टेस्टी है।